तो हेलो गाइस, कैसे हो। अभी हम सुबह को तो आ गए, 8 बजे आ गए, पर नाश्ता नहीं किए। तो नाश्ता लेने के लिए चले गए थे गगन पहाड़, हैदराबाद में है गगन पहाड़, और हाईवे के जस्ट पास में ही है। और जैसे कि आप देख सकते हैं, हम जा रहे हैं रेल पटरी धर के कंपनी में, क्योंकि उधर से रूट है पर लंबा पड़ता है, और ये वाला रेलवे वाला थोड़ा नज़दीक पड़ता है। और रेलवे का ठिकाना नहीं है कब आ जाएगी। एक बंदा वो आगे जा रहा है और मैं पीछे हूँ, और यहाँ से ये सामने दिख रही है कंपनी, वही कंपनी है। और चलिए कंपनी में चलते हैं, पहले नाश्ता वास्ता करेंगे फिर काम करेंगे। 9:30 तो हो गया। तो ऐसा हालत है भाई अपने काम करने का, क्योंकि कहीं बहुत सुख मिलता है और कहीं बहुत ज़्यादा दुख मिलता है। कहीं पे पूरा सुविधा ही कंपनी से लेकर रूम तक ले मिल जाता है, और कहीं तो वो भी नहीं मिलता है। तो क्या करें, मजबूरी है, फिर भी करना पड़ता है, क्योंकि पेट है अपना, नहीं करेंगे तो भूखे मरेंगे। तो जय श्री राम, जय भारत।